राधे राधे ब्यूटीफुल पीपल, हाउ आर यू? होप यू ऑल आर डूइंग रियली वेल। सो दिस इज अ न्यू वर्जन ऑफ श्रीमद् भागवत गीता। लेट्स लर्न इंग्लिश थ्रू द रूट्स ऑफ श्रीमद् भागवत गीता। हियर इज अ पॉडकास्ट फॉर यू। Thought process behind this is that basically, besides teaching, I want to add some new innovation to my work. So for that, I thought of a podcast. Now the question arises, what sort of podcast should I do? Or what should I start with some another thing? It should be educative, innovative, and students should learn and gain something from them. So for that, I thought of Srimad Bhagavad Gita lesson, which Lord Krishna has taught us at the time when he gave Gita Upadesha to Arjuna. Basically, my motive was to enforce Srimad Bhagavad Gita with education, to inculcate Srimad Bhagavad Gita with education. Actually, this was the biggest podcast of this eternity in which Lord Krishna gave Upadesha to Arjuna. Arjuna was asking questions and Krishna was giving the answer. So here I have inculcated the teachings of Lord Krishna, but in a modern and simplified way. The questions asked here are based on the modern world, but the answers are just from the grassroots of Srimad Bhagavad Gita, held at the time of Mahabharata. In this way, it will also help you to improve your listening, speaking, reading and writing skills in English for a child, as well as naturally elder ones can also listen this and they can also get good insight from it. So, in this, I have introduced some new facts. Maybe somebody knows, like, but for someone, they are just a new thing for them. They should know it, the actual facts. Actual facts which are based on science. Okay? There are certain things which are related to science which we don't actually know. So I have covered everything in that. So watch the full video, and I am not saying to like that at this very moment. First listen to the whole episode till the end, and if you find worth liking it, then do like it. Just listen it thoroughly. Listen it for 2-3 times. If you don't understand, you will definitely get a good insight from it. So do like, share, comment and subscribe to my channel. Please do comment agar aapko aage further is tarah ki aur bhi videos chahiye तो मैं आपके लिए जरूर बनाऊंगी। प्लीज कमेंट ऑन माय यूट्यूब कमेंट बॉक्स इफ हाउ डिड यू फाइंड इट। डू प्लीज शेयर योर फीडबैक विद मी एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल। आई वांट टू रीच एटलीस्ट अप टू 500 सब्सक्राइबर एंड मोर देन 1000 व्यूज। सो प्लीज डू share my video to your friends, relatives, students, teachers, and those people,
especially to those people who can't go to school but want to learn something. तो इस तरह से जो एजुकेशन नहीं ले सकते हैं, फाइनेंशियली प्रॉब्लम है, उन तक आप जरूर ये वीडियो पहुंचाइए और बताइए आपको मेरी वीडियो कैसी लगी. प्लीज जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में, इसको शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा. तो चलिए आगे बढ़ते हैं. So, we all know education does not come from books, only from books. To get complete education, we have to inculcate the moral, social, aesthetic, emotional and religious values to a child. For that, understanding of Bhagavad Gita is complete in itself. So I have created in this form that students can learn and understand it very easily and enable to generate the gist of whole theme. That is the abstract, जो हम हिंदी में बोलते हैं उसका सार, ठीक है, सार बना सकते, एक सार की तरह है ताकि main points इसमें covered हैं, ताकि वो उसको सीख सके और उसको समझ सके. स्टूडेंट्स विल बी एबल टू अंडरस्टैंड द मॉरल ऑफ द स्टोरी, व्हाई इट हैज हैपेंड एंड टेल अस टू कीप अस प्रोटेक्टेड इन द करंट सिनेरियो ऑफ कलयुगा. टेल मी समथिंग अबाउट श्रीमद् भगवद गीता. Srimad Bhagavad Gita is the voice of God. Srimad Bhagavad Gita Bhagwan ki vani hai. Its glory is apart. Iski mahima apar hai. Gita ji is a mysterious holy book. यह एक रहस्यमयी ग्रंथ है. गीता जी इज कंसिडर्ड एज द जिस्ट ऑफ एसेंस ऑफ वेदास, मतलब ये सब वेदों का सार है. Srimad Bhagavad Gita is considered as the solution of all the problems. जब भी आपको कोई problem आती है तो आप श्रीमद् भागवत गीता का अगर एक पैरा भी पढ़ लेंगे तो आपको उसका solution मिल जाएगा. अब for example हम लेते हैं अर्जुन का example. Actually क्या problem थी, अर्जुन was really confused कि मुझे क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, क्या मुझे युद्ध लड़ना चाहिए,
क्या नहीं लेना चाहिए, और वो बहुत देर तक इसी डिलेमा में रहता है कि मैं क्या करूं। एट द एंड ही गोज टू लॉर्ड कृष्णा टू फाइंड द सॉल्यूशन ऑफ व्हाट इज हैपनिंग इन हिज माइंड, वो अपने माइंड को क्लियर करने के लिए कि मुझे क्या करना चाहिए सही रास्ते के लिए, वो भगवान श्री कृष्ण के पास गया। इसी तरह जब भी आप अपनी लाइफ में कंफ्यूज होते हैं, कोई ऐसी सिचुएशन आती है जहाँ कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है, डिलेमा में हो जाते हैं कि दो तरफ फंस जाते हैं कि क्या करें, तो भगवद गीता उठाइए, उसे पढ़िए, आपको इन सारी प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल जाएगा। इम्पोर्टेंस ऑफ श्रीमद् भागवत गीता इन एजुकेशन फॉर चिल्ड्रन। एजुकेशन इज द प्रोसेस ऑफ कंप्लीटनेस इन ह्यूमन बीइंग। This implies knowledge, skill, ability, and wisdom for karmatic and religious life. मतलब education से एक तो हमें ज्ञान मिलता है, एक कला skill मतलब कला कौशल, मतलब किस तरह से किस हम अपने काम को कितनी चतुराई से कर सकते हैं, ability मतलब क्षमता, और wisdom हमें decision ले मेकिंग के लिए एजुकेशन हेल्प करती है। और इससे हमारे अगर हम डिसीजन अच्छे लेंगे तो उससे हमारा जो कर्म है, कार्मेटिक अकाउंट मतलब जो भी हमने काम किए हैं, अगर वो हमने अच्छे से सच्चाई से मेहनत से किए हैं तो भी वो अच्छे कर्मों में गिरे जाएंगे और हमारे धार्मिक लाइफ में भी सुधार आएगा। भागवत गीता इज अ बुक विच टीचेस लाइफ लेसन्स टू एवरीवन। भागवत गीता एक ऐसा ग्रंथ है जो भगवान ने क्या कहते हैं हमारे धर्म की स्थापना की थी, लाइफ की सभी लाइफ के, अगर आपको लाइफ में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप अगर भागवत गीता का अगर एक भी चैप्टर पढ़ लेंगे तो आपको अपने उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन उसमें जरूर मिलेगा। It gives all of us a way, path on which we can walk and face the difficulties of life with utmost wisdom and confidence. भगवद गीता हमें जिंदगी में अच्छे रास्ते पर चलने का सिखाती है और अपनी लाइफ में जितनी भी डिफिकल्टीज हैं वो हम आसानी से इसको फेस कर सकते हैं, ठीक है, और बहुत कॉन्फिडेंस के साथ और एक अच्छे डिसीजन मेकिंग लेवल को लेते हुए हम अपनी लाइफ को चला सकते हैं। तो एजुकेशन लेवल पे ही अगर हम भागवत गीता की शिक्षा लेंगे तो हमारे लिए लाइफ बहुत इजी हो जाएगी। So this is an Om symbol. It is not Om. It is Om, made up of three words, A-U-M. ये यत्र तत्र सर्वत्र है, मतलब ये हर जगह present है, everywhere in universe. Omnipresent, present or having an effect everywhere. Universe के कण कण में इसका effect omnipotent having unlimited powers. अगर आप ओम सिंबल का जाप करते हैं या आप उसको बोलते हैं तो इससे आपके अंदर अनलिमिटेड पावर्स इकट्ठी हो जाती है।
इम्पेरिशेबल, लास्टिंग फॉर एवर, ये कभी भी खत्म नहीं होने वाला है। इट इज सच अ पावरफुल मंत्र, दिस वन, दिस ओम इज सच हैवी, हैविंग सच अ बिग पावर दैट यू जस्ट स्टार्ट इट द डे विद दिस मंत्र जाप एंड यू विल फाइंड द डिफरेंस इन योर लाइफ बाय योरसेल्फ। Om is universe, that is, it is present everywhere in the universe, all the solar system, all universe and behind the universe, jitni bhi, matlab there as many as universes are there, Om is present everywhere. It consists, ye hamare present mein bhi hai, past mein tha aur future mein bhi hamesha rahega, iska koi time bound नहीं है। Now here I'll discuss the significance of Om chanting. So you have to chant this 3 times. Okay? Chant this as louder as I am chanting it. Not only you have to tell the people that are chanting, but the energy, the sound, the vibrations will travel in your body, mind and sound and keep you energized for the whole day. It gives you power. So you have to chant in the louder way, ताकि जो sound है, जो vibration है, वो और जो energy है, वो आपकी पूरी body में flow करे, आपकी mind में flow करे, ठीक है? Mind, body, soul, तीनों में ये energy आपकी पहुंचे। जैसे आप रोज सुबह उठ के exercise करते हैं, this is also an exercise for your mind, for your soul, for your body. And chanting is very good for this, these times this is the way to reach to God. भगवान तक पहुंचने का ये एक बहुत अच्छा रास्ता है नाम जप। जैसे कि इन दिस कलयुग का टाइम चल रहा है, कलयुग में भगवान ने सबसे इजी रास्ता अपने तक पहुंचने के लिए बताया है, कलयुग केवल नाम आधारा, सुमर सुमर नर उतरे पारा। How can we visualize God? So God exists in 3 forms: Sat, Chit, Anand. Sat means truth, Chit means heart, and Anand means Ananda, happiness, pleasure. So Sat, Chit, Anand, these are the forms in which God exists. Sat means such, truth. Chit, hamara man. Anand matlab happiness, khushi. If one follows the path of truth and wisdom, agar wo search hoga aur wo sahi tarah se apni life ki judgment faisle le sakta hai, matlab apni life mein jo bhi ho raha hai uski achhi judgments wo kar sakta hai, sahi aur galat tak pahunch sakta hai, तो वो अपने अंदर ही हैप्पीनेस को फील करेगा, अपने मन में ही अंदर से उसको खुशी होगी। इट कीप्स योर लाइफ सॉर्टेड। अगर आप सच का रास्ता लेंगे तो नेचुरली आपको और ज्यादा
एक झूठ बोलते हैं तो उसके साथ हमें हजारों झूठ बोलने पड़ते हैं। अगर हम सच बोलेंगे, सच्चाई का रास्ता अपनाएंगे, तो हमारी लाइफ एकदम इजी हो जाएगी। Sorrows will remain far away from you. अगर दुख आपसे दूर जाता है तो naturally आपके मन, आपका मन है वो खुश रहता है। तो हमें कभी भी किसी की बातों में नहीं आना चाहिए, कौन क्या कह रहा है कि ऐसा कर लो वैसा कर लो, नहीं। पहले हमें अपने मन से सोचना चाहिए क्या सही है क्या गलत है, फिर उसके बाद हमें डिसीजन लेके काम करना चाहिए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है, इसमें से आपने कुछ भी सीखा है, तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ज्यादा से ज्यादा इसको शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप मेरी वीडियो को एक बार देखने से ये समझ नहीं आएगा, तो बार बार आप इसको देखिए, इसको पढ़िए और आप इंग्लिश को पॉज करके, इंग्लिश की जो भी सेंटेंसेस को पॉज करके पढ़िए। एक बार में ये समझ नहीं आ सकता है, और फिर जब आप पूरी अच्छी तरह से पढ़ लेंगे, अपने आंखें बंद करके उसके बारे में आप सोचिए कि आपने इस वीडियो में क्या सीखा है। तो अगर आपने वीडियो में, मेरी वीडियो में सचमुच में कुछ सीखा है, तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है। आपको इस तरह की और वीडियो चाहिए तो मैं आगे बढ़ूंगी और जरूर बनाऊंगी। भगवद गीता के पूरे 18 के 18 अध्याय में कवर करने की कोशिश करूंगी, ताकि हमारे आने वाली जनरेशन भी इससे फायदा उठा सके और जो छोटे बच्चे हैं वो भी पढ़े, अपनी लाइफ को बहुत अच्छे से चलाएं। थैंक यू।